Hi friends, how are you all? A warm welcome to my channel, Your Helping Hands. I hope you all are doing well, you all are fine. And today I am going to share with you a honest review of side-by-side refrigerator. एक्चुअली रिसेंटली मैंने साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर परचेस किया है, बट मार्केट में बहुत सारे डिफरेंट कंपनीज का भी रेफ्रिजरेटर अवेलेबल है. सो बिफोर परचेसिंग दिस वन आई हैव डन मार्केट रिव्यू एंड रिसर्च. मार्केट में जो भी डिफरेंट कंपनीज का रेफ्रिजरेटर अवेलेबल है उसका प्राइसिंग क्या है, कैपेसिटी क्या है एंड क्या फीचर्स है उसमें, उसी के बेसिस में मैं अपना एक्सपीरियंस में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ और मुझे कौन सा अच्छा लगा एंड एज पर माई रिक्वायरमेंट विच वन आई हैव परचेस्ड दैट इवन आई विल शेयर विथ यू. प्लीज बी with me till the end. But why side by side refrigerator? You know, side by side refrigerator में जो टेक्नोलॉजी यूज़ किया जाता है उसमें फ्रूट, वेजिटेबल एंड फूड बहुत दिन तक फ्रेश रहता है. इसमें आपको स्पेस भी ज़्यादा मिलता है, बहुत सारे एडवांस फीचर्स भी आपको प्रोवाइड किया जाता है और इसका प्रीमियम लुक की वजह से इसका जो प्राइस है थोड़ा सा हाई रहता है. सबसे पहले मैंने यहाँ पे LG का 679 फ्रॉस्ट फ्री साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर ले लिया है. इसका जो कंप्रेसर है दैट इज़ इन्वर्टर कंप्रेसर विच सेव्स एनर्जी, लेस नॉइज एंड मोर ड्यूरेबल. इसका जो सेल्फ्स है आप देख सकते हो टफ एंड ग्लास सेल्फ्स है और इसका वारंटी जो है 1 ईयर ऑन प्रोडक्ट एंड 10 ईयर्स ऑन कंप्रेसर. इसमें और भी आपको फीचर्स दिया जाता है लाइक मल्टी एयर फ्लो, दैट मीन्स इट विल सर्कुलेट द कूल एयर टू एवरी पार्ट ऑफ द रेफ्रिजरेटर. नेक्स्ट इज मल्टी डिजिटल सेंसर्स, दैट मीन्स अगर आपको ओपन डोर और वार्म फूड रहता है उसके लिए भी आपको रिस्पॉन्ड किया जाएगा. एंड एक्सप्रेस फ्रीजिंग, बहुत जल्दी फ्रीज हो जाता है. इसमें चाइल्ड लॉक का भी ऑप्शन दिया हुआ है, मैंने डायमेंशन भी ऐड कर दिया. नेक्स्ट मूव ऑन टू सेकंड रेफ्रिजरेटर दैट इज सैमसंग 700 लीटर फ्रॉस्ट फ्री साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर. इसका जो कंप्रेसर है दैट इज डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर एंड इसमें पावर फ्रीज एंड पावर कूलिंग का फीचर्स दिया हुआ है जिसमें जल्दी फ्रीज भी होता है, कूलिंग भी होता है. ऑल राउंड कूलिंग फीचर इज ऑल्सो अवेलेबल. सेल्फ्स आर टफ एंड ग्लास सेल्फ्स. Warranty 1 year on product and 10 years on compressor. And one most important thing that is pricing. यहाँ पे मैंने प्राइस मेंशन तो किया है बट उसके बारे में मैं ज़्यादा कुछ बताई नहीं. एक्चुअली आप कहीं पे भी देखेंगे कोई भी ऑनलाइन साइट में या तो आप रिटेल स्टोर में जाके देखेंगे इसका जो प्राइसिंग है कीप ऑन चेंजिंग. फिक्स प्राइस नहीं है. यहाँ पे भी मैंने कुछ पिक भी मैंने इंसर्ट कर दिया है तो आपको पता चल जाएगा. सो इसीलिए मैंने सारे लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी जो बेस्ट प्राइस में अवेलेबल रहेगा. सो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो. Next one is higher 570 liter frost free side by side refrigerator. This one is most affordable side by side refrigerator with advanced features that I have experienced. इसमें जो एडवांस फीचर्स आपको प्रोवाइड किया जाता है दैट इज़ ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, 0.98 यूनिट कंजम्पशन दैट मीन्स विच सेव्स एनर्जी, सुपर कूलिंग एंड सुपर फ्रीजिंग इसमें फीचर्स दिया जाता है. टफ एंड ग्लासेस प्रोवाइड किया जाता है. इसमें हॉलीडे स्मार्ट फीचर्स दिया जाता है, मीन्स आप हॉलीडे में कहीं बाहर जाते हो तो इसका जो टेम्परेचर है ये खुद से ही कंट्रोल करता है. डिजिटल कंट्रोल पैनल प्रोवाइड किया जाता है एंड विच इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट दैट इज़ ईजी टू फिट. इसका भी डायमेंशन मैंने प्रोवाइड कर दिया है और ये एकदम छोटा मॉड्यूलर किचन के लिए परफेक्ट है बिकॉज ईजी टू फिट है. इसमें भी 1 year वारंटी ऑन प्रोडक्ट एंड 10 years वारंटी ऑन कंप्रेसर एंड फैन. दैट मीन्स फैन एंड कंप्रेसर बोथ आर कम्स अंडर 10 year वारंटी. एंड ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी मीन्स कंप्रेसर एंड फैन बोथ आर इन्वर्टर. सो जैसे मैंने आपको बताई थी मैं भी शेयर करूँगी कौन सा मैंने परचेस किया है. तो यहाँ पे मैंने हायर का रेफ्रिजरेटर मैंने परचेस किया है और ये है इसका डिजिटल कंट्रोल पैनल, आप देख सकते हो. इसका कैपेसिटी है 570 लीटर. लेफ्ट साइड है फ्रीज़र and right side is fridge. So let's open it. So you can see this is the interior part of fridge. There are 4 shelves. Just a minute, 1 2 3 4. So you can see and 2 boxes are there for vegetables and fruits you can keep. नेक्स्ट साइड में जो डोर है, डोर में यहाँ पे 3 कंपार्टमेंट आई मीन 1 2 एंड 3 3 स्टोरेज आपको दिया जाता है और एक एग ट्रे भी दिया जाता है. और नीचे यहाँ पे कोई स्टोरेज कंपार्टमेंट नहीं दिया जाता है ताकि यहाँ का जो बॉक्सेस है उसको आप इजीली रिमूव कर सकोगे. एंड नेक्स्ट हम लोग चलते हैं फ्रीज़र पार्ट में. लेफ़्ट साइड में है फ्रीज़र पार्ट. ये देखिए एक्चुअली ये मैं वीडियो पहले बनाई और इसका रिव्यू मैं बाद में कर रही हूँ. इसको मैंने काफ़ी दिन यूज़ किया है बट तभी मैंने इसको सेट नहीं किया था. इसमें भी 4 सेल्फ्स दिया गया है, आप देख सकते हो. और नीचे एक आइस ट्रे है, ये भी ट्विस्ट वाला आइस ट्रे है. आइस निकालने के लिए एक स्कूप भी दिया है. और नीचे यहाँ पे बॉक्सेस हैं, यहाँ पे भी 2 बॉक्सेस हैं
और यहाँ पे डोर में भी 3 कंपार्टमेंट हैं, सेम जैसा फ्रिज में था, सेम फ्रीज़र में भी सेम है। और नीचे यहाँ पे भी कोई भी कंपार्टमेंट नहीं दिया है, सेम, क्योंकि आप बॉक्सेस को इजीली बाहर निकाल सकोगे इसीलिए। सो इट्स सेम, दिस इज़ द इंटीरियर लुक ऑफ फ्रीज़र। सो फाइनली मैं आपको बताना चाहूँगी ये रेफ्रिजरेटर मैंने क्यों चूज़ किया है, क्योंकि ये मुझे क्वाइट अफोर्डेबल प्राइस में मिला है एंड ये ईजी टू फिट है। क्योंकि मेरे किचन जो है मॉड्यूलर किचन है, सब कुछ बना हुआ है उसमें। मैं एक्चुअली बहुत दिन से ढूंढ रही थी रेफ्रिजरेटर, बट अदर ब्रांड्स का जो भी रेफ्रिजरेटर मार्केट में अवेलेबल है वो क्वाइट बिग है, जो कि मेरे किचन में फिट नहीं हो रहा था। बट इसका जो डायमेंशन है एकदम परफेक्ट है मेरे किचन के लिए। इवन कोई भी मीडियम मॉड्यूलर किचन के लिए ये एकदम परफेक्ट है एंड बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में बहुत सारे एडवांस फीचर्स भी दिया जाता है, जैसे कि फ्रिज एंड फ्रीज़र के लिए टेम्परेचर आप यहाँ से सेट कर सकते हो। अगर आपको टेम्परेचर नहीं आता है सेट करना तो फाजी मोड दबा दीजिए, तो उसमें आपको ऑटोमेटिकली सेट हो जाता है। हॉलीडे मोड भी इसमें है और यहाँ पे स्क्रीन लॉक का ऑप्शन भी दिया रहता है। ये डिजिटल कंट्रोल पैनल को लॉक करने के लिए आपको सिर्फ 3 सेकंड इसको प्रेस करके रखना है और ये ऑटोमेटिकली लॉक हो जाता है। और अनलॉक करने के लिए भी सेम प्रोसेस है। मैंने ये रेफ्रिजरेटर 50,000 में परचेज़ किया है, बट ये मैंने ऑफर में परचेज़ किया है। अभी इसका आई थिंक रेट थोड़ा सा बढ़ गया है। एक्चुअली ये रेफ्रिजरेटर भी डिफरेंट ऑनलाइन साइट एंड रिटेल स्टोर में डिफरेंट प्राइस में अवेलेबल है। सो ये वीडियो जब भी मैं पोस्ट करूँगी, जहाँ भी ये बेस्ट प्राइस में अवेलेबल रहेगा उसी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। सो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। इन दिस वीडियो आई हैव रिव्यूड 3 ब्रांड्स ऑफ रेफ्रिजरेटर लाइक LG, सैमसंग एंड हायर। और ये वीडियो अगर आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा है, अच्छा लगा है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video. Bye bye friends. Stay safe, stay healthy.